क्या आप दुनिया के सबसे एनोइंग साउंड को सुन सकते हो? लेवल 1, ये बहुत ही गंदा आवाज है, ये अच्छी आवाज नहीं है। खराटे, अब मैं समझ सकता हूँ कि परेशान करने वाली आवाज क्यों है यार। फोन अलार्म की आवाज परेशान करने वाली ही बहुत है, इसे सुनना बहुत ही डेंजरस है। ओह, ये तो बच्चे की आवाज है, मेरे ख्याल से ये एनोइंग नहीं होना चाहिए। फाइनल साउंड सुनने के लिए स्क्रीन पर डबल टैप करें क्योंकि दुनिया की सबसे परेशान करने वाली आवाज ये है।